Starting with the second lesson, second part, that is, I want to drive a car, a story of Mukesh. Let's start with the part. I want to drive a car. Mukesh insists on being his own master. I will be a motor mechanic, he announces. Now he's talking again to the Anish Jung, that is the writer. He says that I want to be a motor mechanic. Do you know anything about cars? I ask. So a writer asks, ki aapko cars ke bare mein you have any knowledge? I will learn to drive a car, he answers, looking straight into my eyes. And very clearly, looking into my eyes, looking into the author's eyes, that is Anish Jung's eyes, he says, I will learn to drive a car. Main drive karne seekhunga car. His dream looms like a mirage amidst the dust of streets that fill his town, Firozabad, famous for its bangle. So uska jo dream tha, that is also मिराज दैट इज़ काइंड ऑफ जो पूरा नहीं हो सकता है मे बी और जो उस गलियों की उन गलियों की मिट्टी धूल मिट्टी के पीछे छुप गया है एंड द एरिया वॉज फिरोजाबाद विच इज़ बेसिकली फेमस फॉर मेकिंग बैंगल्स एवरी अदर फैमिली इन फिरोजाबाद इज़ एंगेज इन मेकिंग बैंगल्स हर घर की फैमिली वहाँ पर ज़्यादातर फिरोजाबाद के अंदर बैंगल मेकर्स हैं इट इज़ द सेंटर ऑफ इंडियाज़ ग्लास ब्लोइंग इंडस्ट्री और वो इंडिया का मेन सेंटर है ग्लास ब्लोइंग इंडस्ट्री का वेयर फैमिलीज हैव स्पेंट जेनरेशन्स Working around furnaces, welding glass, making bangles for all the women in the land it seems. वहाँ पर सब तरह की चूड़ियाँ बनती हैं right? For the women. And with this, just give me a few minutes break. It's like you have to give think as you read. There are few questions from the first part. You have to answer. Find out the answers at home, please. We will discuss it whenever we'll meet. What is Sahib looking for in the garbage dump? Where is he and where he has come from? What explanation does the author offer for the children not wearing footwear? Is Sahib happy working at tea stall? Explain. You have to do these questions at home. Thank you. And with this, we'll follow the chapter. Mukesh's family is among them. None of them know that it is illegal for children like him to work in the grass furnace with high temperature. Mukesh family bhi unme se ek hai. They also make the bangle. They are the bangle makers. And unme se kisi ko bhi ye nahi pata ki it's very illegal for children to work under glass furnaces. Kaanch ki bhattiyon ke beech mein kaam karna with high temperatures. Dingy cells means jahan pe bahut zyada andhera hai. Without air and light. Jahan pe air nahi hai. Light nahi hai. That the law, if enforced, could get him and all those 20,000 children out of the hot furnaces where they slog their daylight hours. जहाँ पर जो इतनी ज़्यादा 20,000 से ज़्यादा बच्चे काम कर रहे हैं हॉट फर्नेसेस के अंदर अगर वहाँ पता लग जाए लॉ के हिसाब से तो उन सब बच्चों को निकाला जाए एंड ऑफन लूजिंग द ब्राइटनेस ऑफ देयर आइज़ और वहाँ पे बच्चे अपनी आँखें भी खो देते हैं बिकॉज फर्नेस इज टू हॉट एंड ग्लास ऑल्सो लीव सम काइंड ऑफ मटीरियल दैट मेक्स योर आइज डैमेज अगर वो आइज़ में गिर जाए तो इट मेक्स योर आइज डैमेज एंड सेकेंडली वर्किंग इन अ हॉट फर्नेसेज इन इवन द मंथ्स ऑफ मे जून It also makes you lose your eyes. So Mukesh's eyes beam as he volunteers to take me home, which he proudly says it is being rebuilt. अब वो बड़ा हैरान होकर मतलब बड़ा ही खुश होकर बोलता है कि मेरे घर चलो एंड वो बोलता है कि अभी मेरा घर अभी दोबारा से बना है वी वॉक डाउन स्टिंकिंग लेन्स हम जाते हैं अनीस जंग द राइटर गोज विद हिम स्टिंकिंग लेन्स दैट इज बट ज़्यादा गलियों में से स्मेल आ रही होती है चोक्ड विद गार्बेज हर जगह गार्बेज पड़ा है Past homes that remain hovels with crumbling walls, ajeeb si diwaare tooti pooti si, wobbly doors, toote poote darwaze, koi window nahi, crowded with families of humans and animals. Humans and animals coexistence in a primal state, dono katthe hi reh rahe hain almost. He stops at the door of one such house. Aise toote poote ghar ke aage wo rukta hai. Bangs a wobbly iron door aur ek lohe ke gate pe, gande se gate pe wo khatkhataata hai. With his foot apne pair se maarta hai and pushes it open aur usse kholta hai. We enter a half-built shack. हम हाफ बिल्ड शैक में घुसते हैं दैट मीन्स आधा आधा बना हुआ घर इन वन पार्ट ऑफ इट थैच विद डेड ग्रास एक पार्ट से तो वो ऊपर से जो रूफ है वो डेड ग्रास से बनी हुई है एक साइड में फायरवुड स्टोव लगा हुआ है ओवर विच सिट्स अ लार्ज वेसल ऑफ सिजलिंग स्पिनच लीव जिसके ऊपर पत्ते उबल रहे हैं पानी के ऊपर स्टोव के ऊपर ऑन द ग्राउंड इन लार्ज एल्यूमिनियम प्लैटर्स आर मोर चॉप वेजिटेबल्स ग्राउंड के ऊपर एक प्लेट के अंदर बहुत सारी वेजिटेबल्स चॉप पड़ी हैं अ फ्रेल यंग वुमन इज कुकिंग द इवनिंग मील एक बहुत ही पतली सी जवान सी लेडी शी वॉज कुकिंग द इवनिंग मील्स रात का खाना बना रही हैं पूरी फैमिली के लिए थ्रू आईज फिल्ड विद स्मोक शी स्माइल्स उनकी आंखें धुएं से भरी हुई लाइक वेन यू मेक द स्टोव इट्स लाइक इट मेक्स लॉट ऑफ स्मोक सो उनकी आंखें धुएं से भरी हुई पानी से भरी हुई शी स्माइल्स
शी इज़ द वाइफ ऑफ मुकेश एल्डर ब्रदर. वो मुकेश के ब्रदर की वाइफ हैं. नॉट मच ओल्डर इन ईयर्स, बहुत एजड नहीं है. शी हैज़ बिगन टू कमांड रिस्पेक्ट एज अ बहू, द डॉटर इन लॉ ऑफ द हाउस. वो घर की बहू मानी जाती हैं, डॉटर इन लॉ मानी जाती हैं. ऑल्दो शी इज़ नॉट ऑफ दैट मच एज, ऑलरेडी इन चार्ज ऑफ थ्री मैन, और थ्री मैंस को देख रही है घर के अंदर, अपने हस्बैंड को, मुकेश के ब्रदर को, मुकेश को एंड उनके फादर को. When the older man enter, she gently withdraws behind the broken wall and brings her veil closer to her face. जैसे ही मुकेश के फादर एंटर होते हैं, वो फटाफट से दीवार के पीछे छुप जाती हैं एंड अपने पल्लू को कर लेती हैं. Brings her veil. Veil is पल्लू. As custom demands, daughter-in-law must veil their faces before male elders. As the उनका जो custom था, वो कहता था कि daughter-in-law, बहू को घर की पर्दा रखना होता है, that is पल्लू रखना होता है male elders से. इन दिस केस द एल्डर इज एन इम्पावरिश बैंगल मेकर. चाहे वो एल्डर यहाँ पर कौन था, एक गरीब बैंगल मेकर. डिस्पाइट लॉन्ग ईयर ऑफ हार्ड लेबर, फर्स्ट एज अ टेलर देन अ बैंगल मेकर, ही हैज़ फेल्ड टू रेनोवेट अ हाउस. उनके फादर पहले बहुत हार्ड लेबर करा उन्होंने लाइफ में, मुकेश के फादर ने. पहले वो टेलर का काम करते रहे, फिर बैंगल मेकर का काम करा, बट वो अपने घर को रेनोवेट करवा नहीं पाए. सेंड हिज टू सन्स टू स्कूल, अपने बच्चों को स्कूल भी नहीं भेज पाए. ऑल ही मैनेज टू डू इज टीच देम वॉट ही नोज, और सिर्फ उन्हें एक ही चीज़ सिखा पाए जो उन्हें खुद आना था, दैट इज़ द आर्ट ऑफ मेकिंग बैंगल्स. इट इज़ हिज करम, हिज डेस्टिनी, सेज मुकेश ग्रैंड मदर. अब मुकेश की ग्रैंड मदर भी होते हैं घर पे, एंड वॉट ही सेज कि हमारे करम ही ऐसे हैं, हमारी डेस्टिनी में ही यही है. हु हैज़ वॉच्ड हर ओन हस्बैंड गो ब्लाइंड विद डस्ट फ्रॉम पॉलिशिंग द ग्लास ऑफ बैंगल्स. मुकेश की ग्रैंड मदर, मतलब दैट मीन्स उनके ग्रैंड फादर जो थे मुकेश के, ही ऑल्सो डाइड बाई पॉलिशिंग द ग्लास ऑफ बैंगल्स. नॉट डाइड, ही गॉट ब्लाइंड विद दिस. उसके ग्रैंड फादर भी ऐसे ही ब्लाइंड हुए थे पॉलिश करके ग्लास बैंगल्स को. कैन अ गॉड गिवन लीनियज एवर बी ब्रोकन, शी इम्प्लाइज. एंड नाउ शी आस्क द नैरेटर कि क्या भगवान की दी हुई जो प्रथा है, क्या हम उसे तोड़ सकते हैं कभी. Born the caste of bangle makers, they have seen nothing but bangles in the house, in the yard, in the every house, every other yard, every street in Firozabad. Spirals of bangles. So he says ki hum isi jaat ke andar paida hua hai, isi bangle making caste mein paida hua hai. So humne hamesha se kya dekha hai, ghar mein chudiyan banti hui, bahar bazaar mein, idhar udhar, har gali ke andar Firozabad ki humne chudiyan banti hui dekhi hain. Spiral of bangles, different types ki. Sunny gold, paddy green, royal blue, pink, purple, every color born out of the seven colors of the rainbow. Rainbow ke jitne bhi colors hain, sab colors ke humne bangles bante hue dekhi hain. Lie in the mounds in unkept yards are piled on four-wheeled hand carts, pushed by young men along the narrow lanes of the shanty town. And in dark hutments next to lines of flames of flickering oil lamps sit boys and girls with their fathers and mothers welding pieces of colored glass. कुछ लोग उन्हें ले जा रहे हैं चूड़ियाँ बेचने के लिए, और कुछ लोग बना रहे हैं. इन टू सर्कल्स ऑफ बैंगल्स, द आईज आर मोर एडजस्टेड टू डार्क देन टू द लाइट आउटसाइड. उनकी जो आईज है ना, अब वो डार्कनेस में ज़्यादा एडजस्ट हो गई रादर देन द लाइट आउटसाइड, द नेचुरल लाइट. दैट इज़ वाई दे ऑफन एंड अप लूजिंग देयर आई साइट बिफोर दे बिकम एडल्ट. इट हैपन्स टू अस ऑल्सो वैन वी स्टैंड इन दी लाइक इन दी वट यू कॉल सन लाइट फॉर वन आवर और हाफ आवर. When and we come inside the room, we find like we are having some kind of blindness, yeah? Like all the things are looking black to us. It happens for 2-3 minutes and after that we get adjusted to the room light. So it is what happened to them. Like these people for the whole day, whole night work in the bangle industry, bangle factory, and one day when they come outside in bright sunlight, they got blind. Savita, a young girl in the drab pink dress, sits alongside an elderly woman soldering pieces of glass. Now Savita is a girl, like kind of a elder woman. Now she is sitting beside and she was also doing the glass work. As her hands move mechanically like the tongs of a machine, I wonder if she knows the sanctity of the bangles she helps make. So now the writer is thinking about iska haath aise chal raha hai jaise koi machine chal rahi ho fatafat bangles banane mein. So now she wonders, now the writer thinks ki inko iski sanctity ke bare mein pata hai, in bangles ki inki pavitrata inke bare mein kuch pata hai ki what is bangle used for. It symbolizes an Indian woman's suhag. Basically it's the symbol of Indian woman's suhag, the auspiciousness in marriage ki pavitrata ko signify symbol karti hain jo bangles hoti hain. It will dawn on her suddenly one day when her head is draped with a
रेड वेल हर हैंड्स डाइड रेड विद हेना एंड रेड बैंगल्स रोल्ड इन टू हर रिस्ट. तो बता रहे हैं कि वो उसे कब पहनाई जाएंगी, जब वो पूरी रेड जोड़े में होंगी, रेड पर्दा कर रखा होगा, रेड मेहंदी लगाएंगी, रेड हाथ बालों में रेड लगाएंगी मेहंदी एंड ऑल, एंड उनके हाथों में भी वो रेड चूड़ियाँ होंगी. शी विल देन बिकम अ ब्राइड, और चूड़ियाँ पहन के वो दुल्हन बनेंगी. लाइक दी ओल्ड वुमन बिसाइड हर हु बिकेम वन मैनी ईयर्स अगो, और जो दादी है उनकी जो कि बहुत साल पहले बन चुकी थी. शी स्टिल हैज़ बैंगल्स ऑन हर रिस्ट बट नो लाइट इन हर आइज, और जो सेकेंड लेडी एक और बैठी हुई थी उन्होंने बैंगल्स तो पहने हुई थी अपने हाथों में बट उनकी आइज से उन्हें कुछ नहीं दिखता था. एंड वॉट दैट द लेडी सेज, एक वक्त शेर भर खाना भी नहीं खाया. दैट मीन्स शी हैज़ नॉट इवन अ फुल मील, शी सेज इन अ वॉइस ड्रेन्ड ऑफ जॉय, बड़े खुशी से बोलते कि एक वक्त शेर भर खाना भी नहीं खाया. शी हैज़ नॉट इन्जॉयड इवन वन फुल मील इन हर एंटायर लाइफ, पूरी जिंदगी में एक टाइम लाइक थ्री टाइम्स की उन्होंने मील कभी नहीं ली. दैट्स वाई शी हैज़ रीप्ड, तभी वो ऐसी हैं. हर हस्बैंड एंड ओल्ड मैन विद अ फ्लोइंग बियर्ड सेज, और उनके हस्बैंड जिनकी बहुत बड़ी बड़ी दाढ़ी है, ही सेज आई नो नथिंग एक्सेप्ट बैंगल्स, मुझे बैंगल्स बनाने के अलावा कुछ नहीं आता है. ऑल आई हैव डन इज मेक अ हाउस फॉर द फैमिली टू लिव इन, सिर्फ मैंने जिंदगी भर क्या करा है, एक घर बना पाया हूँ जिसमें मेरी फैमिली सेफली रह पाए. हियरिंग हिम वन वॉन्डर्स इफ ही हैज़ अचीव वट मैनी हैव फेल्ड इन देयर लाइफ टाइम, ही हैज़ अ रूफ ओवर हिज हेड, और औरों की बात सुन के वो ये बात बोलते हैं बिकॉज और लोग तो अभी तक लाइफ टाइम में घर भी नहीं बना पाए, तो ही दैट पर्सन फील्स कि चलो मैंने घर तो दिया अपनी फैमिली के ऊपर, रूफ तो दी अपने फैमिली मेम्बर्स के हेड पे. द क्राई ऑफ नॉट हैविंग मनी टू डू एनीथिंग एक्सेप्ट कैरी ऑन द बिजनेस ऑफ मेकिंग बैंगल्स नॉट इवन इनफ टू ईट रिंग्स इन एवरी होम, हर घर की वहाँ यही कहानी है कि एवरीबडी इज एंगेज इन बैंगल मेकिंग बट दे हैव नॉट इनफ मनी टू ईट टू लाइक फुलफिल द डिमांड्स ऑफ द हाउस. The young men echo the laments of the elders. जो जवान बच्चे हैं वो अपने बुढ़े लोगों की बातें रो रहे हैं कि इनकी वजह से हम फंसे हुए हैं यहाँ पर. Little has moved with time, it seems in Firozabad. फिरोजाबाद की जो प्रोग्रेस है उसे देख के लगता है यहाँ पर कुछ भी इतनी जल्दी नहीं हो रहा, बस सब कुछ धीरे धीरे चल रहा है. ईयर्स ऑफ माइंड नंबिंग टॉयल हैव किल्ड एन ऑल इनिशिएटिव एंड द एबिलिटी टू ड्रीम, बिकॉज वो इतना ज़्यादा माइंड नंबिंग दैट इज़ बिना सोचे समझे इतनी मेहनत कर रहे हैं कि उनके दिल दिमाग के सारे इनिशिएटिव्स जो हैं और जो एबिलिटी टू ड्रीम है इट ऑल हैव डाइड. व्हाई नॉट ऑर्गेनाइज आवरसेल्फ इनटू अ कोऑपरेटिव, आई आस्क अ ग्रुप ऑफ यंग मैन हु हैव फॉलन इनटू द विशियस सर्कल ऑफ मिडल मैन. सो द राइटर आस्क कि आप अपने आप को ऑर्गेनाइज क्यों नहीं करते हो, एक कोऑपरेटिव सोसाइटी क्यों नहीं बनाते हो. Who have fallen into the, और वो किन से पूछती है, young men who have fallen into the vicious circle of middlemen who trap their fathers and forefathers. Like they have been trapped in the vicious circle of middlemen, like उनको false promises किए जाते हैं उनके fathers forefathers से और उसी के अंदर वो भी फंसे हुए हैं. Even if we get organized, we are the ones who will be hauled up by the police. So one of them replies कि अगर हम organized हो भी जाएंगे ना तो हमें पुलिस पकड़ के अंदर कर देगी. Beaten and dragged to jail, हमें मारा जाएगा, हमें जेल के अंदर drag कर लिया जाएगा. Right? All these things will be happening to us. Even if we get organized, we are the ones who will be hauled up by the police, beaten and dragged to jail for doing something illegal. They will consider being organized as illegal. There is no leader among them. हमारे इनमें कोई भी लीडर नहीं था. The writer says कि they have no leader, no one to lead, no one who could help them see things differently. Their father are as tired as they are. जितने उनके fathers थके हुए हैं उतने ये young लोग भी थक गए हैं इस job से. They talk endlessly in a spiral that moves from poverty to apathy to greed and to injustice. सिर्फ उनकी बातें यहीं घूमती हैं, गरीबी, apathy, greed और injustice. Listening to them, I see two distant worlds. उनको सुनने के बाद I thought कि there are two worlds. One of the family caught in a web of poverty, burdened by the stigma of caste in which they are born. The other, a vicious circle of the shahukars, the middlemen, the policemen, the keepers of law, the bureaucrats and the politicians. So now she says एक तो चीज़ है कि लोग खुद ही नहीं भरना चाहते बिकॉज दे हैव बीन लाइक स्टिग्मा ऑफ कास्ट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. लाइक जो नाई की फैमिली से होता है वो नाई का काम करता है, जो चूड़ी बनाने की फैमिली से वो चूड़ी बनाएगा, जो धोबी होता है वो धोबी का काम करेगा. सो दीज काइंड ऑफ थिंग. तो फर्स्ट थिंग तो एक पार्ट ये है, एंड सेकेंड दिस इज कि अगर कोई करना भी चाहता है तो वो ट्रैप्ड है एक विशियस सर्कल के अंदर, कि अगर वो कुछ आगे बढ़ेंगे तो साहूकार, मिडिल मैन, पुलिस मैन, कीपर्स ऑफ लॉ, ब्यूरोक्रेट्स, पॉलिटिशियंस, वो सब कुछ उनका बैन कर देंगे. सो टुगेदर दे हैव इम्पोज्ड द बैगेज ऑन द चाइल्ड दैट ही कैन नॉट पुट डाउन. तो इन दोनों चीज़ों ने मिल गए, एक तो स्टिग्मा ऑफ कास्ट और एक डर पुलिस मैन वगैरह का,
that thing, all the both these things have put a burden on the child, the present generation child, ki wo bhi aage nahi badh sakta hai in cheezo ke baare mein soch ke. Before he is aware, he accepts it as a naturally as his father. Jab bhi wo bachcha aware hone ki koshish karta bhi hai, but jab tak wo accept kar chuka hota hai ki like whatever life my father has lived, I also have to live the same life. To do anything else would mean to dare. और अगर कुछ डिफरेंट करना है, दैट मीन्स आपको डेयर करके दिखाना है. एंड डेयरिंग इज़ नॉट द पार्ट ऑफ हिज ग्रोइंग अप. और डेयरिंग उनकी फैमिली में या उनके एरिया में कभी किसी ने सीखी ही नहीं. व्हेन आई सेंस अ फ्लैश ऑफ इट इन मुकेश, बट जब मुझे मुकेश के अंदर दिखता है वो डेयरिंग नेचर, आई एम चीयर्ड. तो मुझे बहुत ही खुशी होती है. आई वॉन्ट टू बी अ मोटर मैकेनिक, ही रिपीट्स. वो दोबारा रिपीट करता है कि मुझे मोटर मैकेनिक बनना है. ही विल गो टू अ गैराज एंड लर्न. वो गैराज जाएगा और इनके बारे में लर्न करेगा. बट द गैराज इज़ अ लॉन्ग वे फ्रॉम हिज होम. बट गैराज उसके घर से बहुत दूर है. द राइटर आस्क, आई विल वॉक, ही इंसिस्ट. तो वो बड़े मजे से बोलता है कि नहीं, आई विल वॉक, जितनी भी दूर हो मैं चला जाऊँगा. डू यू ऑल्सो ड्रीम ऑफ फ्लाइंग अ प्लेन? नाउ द राइटर आस्क हिम कि तुम्हारा फ्लाई करने का भी होता है, मतलब तुम्हें प्लेन उड़ाने का भी मन है? डू यू वॉन्ट टू बी अ पायलट और समथिंग? ही सडनली साइलेंट. दैट मुकेश बिकम साइलेंट. नो, ही सेज स्टेयरिंग एट द ग्राउंड. वो जमीन की तरफ देखता हुआ बोलता है नहीं, प्लेन उड़ाने का कोई मूड नहीं है. इन स्मॉल मर्मर देर इज़ एन एम्बेरसमेंट. जो वो बीच में कुछ खुचर पुचर करता है एंड स्मॉल मर्मरिंग करता है अपने आप से, बेसिकली इट वॉज द एम्बेरसमेंट दैट हैज़ नॉट येट टर्न इन टू रीग्रेट. जो वो उसकी एम्बेरसमेंट थी जो अभी तक भी माफ़ी में नहीं बदली. ही इज़ कंटेंट टू ड्रीम ऑफ कार्स दैट ही सीज हर्टलिंग डाउन द स्ट्रीट्स ऑफ हिज टाउन. सो बेसिकली अभी भी उसको लगता है कि ये सिर्फ उसका कार जो ड्राइविंग है वो भी ड्रीम ही है. जो बहुत सारी गाड़ियाँ निकलती हैं टाउन से, तो दैट विल ऑल्सो बी वन ऑफ द ड्रीम. फ्यू एपन्स फ्लाई ओवर फिरोजाबाद एंड फाइनली ही सेज. और फिरोजाबाद से तो बेसिकली बहुत सारी गाड़ियाँ तो मैं देखता हूँ, तो इसलिए ही वॉन्टेड टू बी अ मोटर मैकेनिक. बट जो एयरप्लेन्स हैं, ओनली फ्यू फ्लाई ओवर फिरोजाबाद. बट फिरोजाबाद के ऊपर से सिर्फ कुछ ही प्लेन्स जाते हैं. दैट इज़ वाई आई डोंट वॉन्ट टू बी अ पायलट. सो दिस इज़ द एंड ऑफ द लेसन. एंड देर आर क्वेश्चन, थिंक एज यू रीड. In your book also they will be available. I have opened my e-Pathshala book, that is an e-book. So please do find the answers from your book only. What makes the city of Firozabad famous? Mention the hazards of working in the bangle industry. How is Mukesh's attitude to his situation different from that of his family? Do these questions and please send me on the group.